नमस्कार साथियों, कैसे हो आप लोग। आशा करते हैं आप लोग अच्छे होंगे। हमारे चैनल पे नए हो तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करो और कमेंट करो और शेयर तो जरूर करो दोस्तों, क्योंकि शेयर करने में आप लोग बहुत ज़्यादा कंजूसी करते हो। शेयर जरूर कर दिया करो आप वीडियो को। आज हम जानने वाले हैं सच्चे प्यार के बारे में, कि सच्चे प्यार में क्या निशानियाँ होता है, क्या खूबियाँ होती हैं। क्योंकि प्यार तो बहुत लोग करते हैं, उसमें अनुभव नहीं होता, बहुत लोग धोखा भी खा जाते हैं। इसलिए हम उस बारे में आज बात करने वाले हैं। उससे कैसे पहचाने, उसके लक्षण क्या होती है, उनकी बॉडी लैंग्वेज से, उनकी बातें, वॉइस लैंग्वेज से हम कैसे भी उसको पहचान सकते हैं। क्योंकि अब उनके पास अब अपना कोई भी बात करोगे, आप फ्यूचर प्लान की बात करोगे या फ्यूचर के बारे में बात करोगे, कोई भी अगर कैटेगरी के, जो बढ़िया कैटेगरी के बारे में बात करोगे, तो उस बात पे वो आपको गौर नहीं करेंगे। या तो आपको सामने नहीं दिखेंगे, या तो कहीं ऊपर देख लेंगे, या और कोई काम करेंगे, तो आपके बात पे फोकस नहीं करेंगे। तो एक ही निशानियां है जो आपको सच्चा प्यार करने वाला इंसान में होता ही नहीं बिल्कुल। और वो ज़्यादा डिमांड करेंगे आपसे, हमें ये चाहिए, ये वो चाहिए, या शर्तें करेंगे कि हमें शादी के बाद ये करना है, या हमें आपको ऐसे ही रहना है, जैसे हम कहेंगे ऐसे ही रहना है, कि सब किसी से बातें नहीं करना, ये करना। बहुत सी चीज़ें ऐसी है जो आपको इशारा कर सकती है झूठे प्यार की तरफ। तो जो सच्चा इंसान रहेगा, जो सच्चा इंसान जो आपसे जो प्यार करेगा, वो कभी भी आपको कोई ऐसा बात ना कहेगा जो आपको तकलीफ हो, या कोई से ऐसा डिमांड ना करे जो आप उससे पूरा ना कर सके। क्योंकि सच्चा प्यार में अगर डिमांड हो गई या शर्तें हो गई तो वो सच्चा प्यार नहीं होता। सच्चा प्यार वो होता है जो आपको खुशी के लिए हरदम बातें करेगा, या आपके फ्यूचर के बारे में बात करना चाहेगा, या फ्यूचर के बारे में कह रहे हैं तो उसमें आपको सहयोग करेगा, या अच्छा पार्टनर के रूप में वो दिखाई देगा आपको। लेकिन झूठा प्यार के इसमें कोई निशानियां ऐसा नहीं होता। क्योंकि जब भी उन पे अगर प्यार की बात करेंगे तो सेक्सुअल रिलेशन के बारे में बात करेंगे, क्योंकि वो टॉपिक आपका चेंज कर देंगे, क्योंकि उनको आपके साथ टाइम पास करना है। तो इन लोगों से आप दूरी बना के रखें तो आपके लिए बहुत बेहतर होगा। क्योंकि इनका काम ही जिंदगी में ऐसा ही होता है। जिंदगी में इनका काम ही इस तरह होता है कि वो किस तरह आपसे जितना दिन है आपका टाइम पास कर लें, या आपसे डिमांड कर लें, आपको उनको पूरा करना है। अगर पूरा नहीं किए तो उसी समय आपसे बहुत सी जो नखरे हैं उनके चालू हो जाता है। तो ये सब चीज़ आपको है कि सच्चा प्यार में नहीं होता ये सब बिल्कुल। अगर आपको चीज़ किसी तरह मांग भी ली, आप दे भी रहे हो, तो अच्छी तरह वो ग्रहण कर लेंगे या रख लेंगे वो। क्योंकि उससे उनको कोई फर्क नहीं पड़ने वाला। उनको आपका प्रेम चाहिए, हरदम आपका प्रेम ही चाहिए, या अच्छे बातें कर रहे हैं, किस बारे में बात कर रहे हैं, या टाइम नहीं दे रहे, तो कोई उनको फर्क नहीं पड़ता। और झूठे प्यार में क्या होता है कि उनके पास आपको फोन करो या बातें करो, और ना करोगे तो वो आपको रिलेटेड करेंगे, ईगो हर्ट करेंगे। तो इस सब चीज़ों से आपको पहचान मिलेगा कि ये सच्चा प्यार है कि हमारा झूठा प्यार है। सच्चा प्यार अगर आप अपना करियर पे ध्यान दे रहे हो या काम में बिजी हो तो आपको कभी भी परेशान नहीं करेंगे। और झूठा प्यार का तो अगर जो बंदा बेला है वही उसको टाइम दे सकता है, अथवा जो जॉब कर रहा है या अपना जिम्मेवारी संभाल रहा है या कुछ को बनना है, तो उसमें आपको, क्योंकि जो प्रेम होता है वो साफ सुथरा होता है, ना कोई डिमांड होता है, ना कोई जातिवादी होती है, ना कुछ होता है। तो अगर सच्चा प्यार आपको है तो उसको केयर करें, आप इज्जत करें, तो आपको बहुत बेहतर होगा। क्योंकि सच्चा प्यार जो है आपका जो भगवान का रूप होता है, उसको भगवान का दर्जा दिया जाता है। तो जो सच्चा प्यार हुआ आपको किसी भी कीमत पे आपको निराश नहीं होने देगा, या तकलीफ नहीं देगा, या डिमांड नहीं करेगा आपसे। अगर जब भी बात करेगा तो आपका फ्यूचर प्लान के बारे में बात करेगा, या कोई चीज़ अगर नहीं आप कर रहे हैं तो समझाएगा या करने के लिए बताएगा, या कभी कभी गुस्सा भी कर जाएगा। लेकिन वो कुछ टाइम के लिए करेगा, क्योंकि वो उस पर आपको भरोसा है, उस पर आपको विश्वास करके ही आपसे प्रेम किया है। तो इस चीज़ बारे में, ये सब चीज़ में बहुत ज़्यादा जो डिफिकल्ट पॉइंट होता है, जो हमें पहचानना होता है, जो हम पहचान नहीं पाते हैं अच्छे इंसान को, और हम बहुत सी गलतियां कर देते हैं जो हमें उससे अलग हो जाना पड़ जाता है, या कुछ बहुत सी डिमांड होती है। अगर जो सच्चा प्रेम है जो आपको बिल्कुल भी किसी भी कीमत पे निराश नहीं होने देगा, या प्रेम आपका है तो वो जताने किया या आपसे जबरदस्ती, क्योंकि प्रेम प्रेम होता है, प्रेम दोनों तरह से होता है। अगर सब लोग सच्चा प्यार खोजने लगेंगे, अगर खुद ही सच्चा प्यार नहीं करेंगे इंसान से,
तो सच्चा प्यार कैसे मिलेगा आपको? तो खुद भी करे, और वो तो लाइफ पार्टनर का यही डिपेंड होता है कि आप किसी भी कीमत पे, आपको अगर सच्चा प्यार है वो तो छोड़ के नहीं जाएगा, सीधी सी बात है। क्योंकि आपका सच्चा प्रेम है, वो किसी भी हालत में, किसी भी परिस्थितियां में आपके साथ ही रहेगा। ये नहीं कि आपको जब गरीबी है या बुरे हालात से लड़ रहे हैं तो आपको साथ नहीं देगा, बिल्कुल देगा। सच्चे प्यार में यही सब निशानी होते हैं, नखरे नहीं होते उसमें ज़्यादा।